हेलो दोस्तों, ये देखिए आज हम एक नया वीडियो फिर से लेके आ गए हैं आप लोगों के सामने। आज हम बताने वाले हैं कीबोर्ड के बारे में। और जो कि हमारे पास लैपटॉप था, माउस भी था, बट कीबोर्ड नहीं था। तो हमने कीबोर्ड खरीदा है और हम सोचे कि इसके बारे में आप लोगों को जानकारी दे दें। और आइए देखते हैं कैसा हमारा कीबोर्ड है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। क्या फीचर्स हैं, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का होगा। आज से तो अनबॉक्सिंग करके ही बताएंगे, अब बाकी आगे इसके फीचर्स के बारे में भी बताते रहेंगे आप लोगों को। तो आज इसको खोला जाए अब। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से पैकिंग किया गया है इसको, बहुत ही गजब तरीके। ये रहा हमारा कीबोर्ड। ये देखिए हमारा कीबोर्ड है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसमें ऊपर नीचे करने का सिस्टम बहुत ही अच्छा दिया है, ऑलरेडी पहले से ही ऊपर है ये। इसको उखाड़ दे क्या। चलो चप्पल के हाथ तो रहने लो। बाकी इसका वायर खोल के देखते हैं कितना है। इसमें डबल केबल लगा के बांधा गया है इसको। इसका भी वायर बहुत काफी अच्छा है, बड़ा भी है। 1 मीटर से ज्यादा का है, लगभग 1.5 मीटर का लग रहा है। और अब हमको टाइपिंग करने में भी आसानी होगी, अच्छा लगेगा। देखिए ऐसे करके हम लोग टाइपिंग करेंगे। काफी अच्छा लग रहा है। इसका एक बटन भी रेड कलर का दिया है, एरो वाला, ऊपर नीचे करने वाले में। बहुत ही अच्छा खासा है। देखिए सभी तरफ से देख लेते हैं हम लोग। बाकी आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के हम, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिएगा और लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, ताकि हम अच्छे से अच्छे वीडियो लाते रहें सामान का, नए नए टेक्नोलॉजी चीज़ों का लाके आप लोगों को उसका अनबॉक्सिंग करके और उसके बारे में बता के आप लोगों को बताते रहें, दिखाते रहें। ताकि मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो।